तो मैं माफ़ी मांगता हूँ कि मतलब इन दिनों में व्लॉग नहीं आ रहा था क्योंकि मेरी तबीयत खराब थी। तो अभी मैं छत पे आया हुआ था। ये देखो कबूतर। आज मौसम भी बहुत अच्छा हो रखा है, ठंडा मौसम है आजकल, ठंडा मौसम चल रहा है। तो मैं छत पे आया था कबूतर दिखाने, और पहले के कबूतरों में 5 कबूतर नए आए हैं। अब देखते हैं कौन कौन से वो। एक तो ये रहा, एक ही है, एक ही है। देखा, अब करेगा फोकस। ये थोड़ा फोकस नहीं कर पा रहा कैमरा। एक देखे, ये एक, ये एक, ये काला। देखा, जूम करके दिखाऊं मैं। ये काला, ये सामने सफेद के ऊपर जो काला बैठा हुआ है वो। ये कबूतर आए हुए थे, तो मैं छत पे आया था, मैं कबूतरों को दाना वाना घेर दूं, ब्लॉग स्टार्ट कर दूं। तो जोड़े वाले कबूतर अपने, और इन कबूतरों में जो चांदना कबूतर था भंवरा, तो हमने एक कटरंगी पकड़ी थी जगलन, तो उसके हमने जोड़ डाल दिया उसके साथ। घूमर पकड़ी थी हमने। और इसमें भी कुछ नए कबूतर है, जैसे कि नफ्ता पकड़ा हुआ, और भी है कुछ 5 कबूतर इसमें लाए हुए हैं और कुछ पकड़े हुए हैं, जैसे कि यानी बहुत है। अंदर दिखाता हूँ मैं। ये लगा दूँ गेट। तो हमारे कबूतर है, देखो बोरी वो कटरंगी, और देखें वो अंडों पे बैठे हुआ कबूतर। और जब मैंने एक बार बच्चे दिखाए थे ना, एक बच्चा दिखाया था, वो देखो कितना बड़ा हो गया। ये रहा, देखो वो कितना बड़ा हो गया। ये वो बच्चा है। इसको मिला दो, इसका वो बच्चा है। और देखें 2 बच्चे अपने ये लिखले पड़े हैं, और इनमें सफेद भी छोटा पड़ा वो रहा। ये अपने वही गर्दान वाले कबूतर है, जोड़े वाले। तो अभी मैं इनका दाना निकाल के देता हूँ। देखें ये दाना है बाजरा, देखो कैसा शौक से आ रहा है। आओ, आधी गिलास ही घेरा, आधी गिलास ही रोक दिया। रख देता हूँ। और इधर से बाहर निकलते हैं। देखें आधी गिलास मैंने अब घेर दिया, आधी गिलास ही मैं बाद में घेरूंगा। तो ये हमारे जोड़े वाले कबूतर थे। देखो ऊपर भी कबूतर उड़ रहा, ये उड़ रहे। अब कुछ ठंडा मौसम आ रहा है तो बहुत पतंगे उड़ रही है। अब पतंगों को देखते हैं सीजन सा आ रहा है, पतंगे ज्यादा उड़ती है इस सीजन में। देखे वो उड़ रही, देख सकते हैं आप, पतंगे पतंगे उड़ रही है। पर आज फिर भी ज्यादा पतंगे नहीं है, आज ज्यादा पतंगे नहीं है। देख सकते हो उधर उड़ रही है। एक तो ये रही आगे, एक वो रही पीछे बिंदु से दिख रही है, यानी कि दूर दूर उड़ रही है। पता नहीं कैमरे में दिखेगी भी नहीं दिखेगी। तो अभी देखें मैं ऊपर वाली छत पर जाता हूँ।
अभी ऊपर वाली छत पर आ चुका हूँ मैं। तो छत का कुछ ये हाल है, सबके रखे हुए हैं। ये गद्दा तो हवा से नीचे गिर गया। ये छोटा स्कूल है, छत है कबूतरों की। और देखो यहाँ से देखो पानी वाली टंकी तक दिखती है पूरी। देखो यहाँ से पानी वाली टंकी तक दिखती है। एक बार प्रॉपर करता हूँ। देखो वो रही, मैंने कोई जूम नहीं कर रखा, पानी वाली टंकी तक दिखती है, बिल्कुल भी जूम नहीं है ये। और वहाँ से वो पता नहीं कॉलेज है, स्कूल है, क्या है वो। देखो कैमरे में ढंग से नहीं आ रहा, वैसे रियल लाइफ में तो सही दिख रहा है आपको, बस वो दिख रही होगी परछाई सी। पता नहीं कॉलेज है, ऑफिस है, स्कूल है, क्या है वो। देखो और देखो बहुत ज़्यादा कबूतर उड़ते हैं, बहुत ही ज़्यादा। अभी तो फिलहाल उड़ नहीं रहे। और जो एक घर होता था, बनना था, वो देखे वो रहा। उधर एक घर बनना था, तो अब देख सकते हैं उधर कैसे चल रहे हैं। इधर देखें, कबूतर ऐसे देखे कैसे आवाज मार रहे हैं। यहाँ पर 3-4 पतंग उड़ रही है। देखे पता नहीं दिख भी रहा है कि नहीं। और ये चीज रहती है इधर। अभी एक वो छत्ती हमारी सैदी की, देखे वो पीली वाली, और उसके आगे घर के आगे मकान बन गया। अब डेली उधर से देखता था कि यहाँ पे कबूतर कैसे उड़ रहे हैं, कोई लगा हुआ है, और देख नहीं पाता कि उसको अभी कोई बैठा रहता है। ये चीज अच्छी हो गई हमारे लिए। देखो उस कोने पे से वो देखता था, उस कोने पे से जूम करके दिखाता हूँ मैं। देखो इस साइड से वो देखता था, इधर का ही बंद हो गया। ऐसी रहती है। तो अभी नीचे चलते हैं, देखते हैं कि कबूतरों ने दाना वाना खा लिया होगा। यह है कबूतरों। तो आप देख सकते हैं जैसे कि मैं नीचे आया हूँ, देखें उन्होंने सारा दाना खा लिया, सारा खा लिया। और एक चीज दिखानी थी, देखें एक कबूतर है, एक मिनट। देखें ये मेरे हाथ से कहीं जाता नहीं है, इसकी आदत बन चुकी है। देखें अभी तो मैंने थोड़ा पुश कर दिया था, जब ये चला गया। अब मैं क्या करता हूँ, ये वाला गेट खोल दिया मैंने, ये बाहर आएंगे तो बाहर इधर थोड़ा चुगा दूं ना, दाना वाना खिला दूं। तो अभी दाना निकाल रहा हूँ मैं, इधर आके ये देखो मैंने दाना ले चुका हूँ। देखो वो बाहर निकल गए, देखे दाना रख दिया। देखा कुछ अंदर है और कुछ ये बाहर आ गए, देख सकते हैं। तो ये थोड़ा पहले मैं दाना घेरता हूँ। आओ आओ आओ, देखे यार, देख सारे आ गए खाना खाने। आओ आओ आओ,
तो अभी एक चीज देखें, तभी एक चीज दिखाता हूँ कि पालतू कबूतर है हमारे, उसमें एक जंगली कबूतर भी आके बैठ के देखें वो रहा। देखा दूसरा भी आ गया। तो मेरे मन में आया था कि ना पकड़ लूं, पर अब मन हट गया है कि पकड़ने क्या, दाना खाने आए हुए बेचारे, तो मैंने दाना खाने देता हूँ। मेरी तबीयत भी खराब हो रही है, अब भी ठीक नहीं हूँ मैं, अभी भी तबीयत खराब है। देखे दाना। और एक चीज है, अगर हम एक साथ दाना गेरते हैं ना तो वो मजा नहीं है गेरने में। अगर हम थोड़ा थोड़ा खिलाते हैं तो उसमें थोड़ा टाइम पास भी हो जाता है, अच्छा भी लगता है। देखें वो बिल्कुल नहीं डर रहा, बिल्कुल भी नहीं डर रहा, वो बिल्कुल भी नहीं डर रहा। देखो दूसरा भी आ गया, और तो पतंगी उड़ रही है। देखो वो आ रहा है, डर गया फिर से। थोड़ा मैं और बाजरा गिरता हूँ, आएगा। आओ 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 बेटे, आया आजा। देखो डर के दूसरी साइड चला गया। देखो इधर से चला, वो रहा, वो डर के उस साइड चला गया। और यार कितना हुआ, देखिए आओ। और जो कबूतरी को चोट लगी थी वो सर पर, वो भी ठीक होने पे आ गई। अब देखो कुछ दाना अंदर भी पड़ा हुआ था, अंदर भी जा रहे हैं। आओ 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 आओ। देखो वो भी बोल रहे कि हमें भी दाना दो, पर अगर हम अभी दाना दे देंगे तो बाद में फिर आवाज सुनने की नहीं है। जब उड़ाएंगे लड़ाएंगे और उसमें नए तो उन्हें भी दाना देंगे तो फिर वो भाग सकते हैं, जल्दी भाग जाएंगे। तो ये देख सकते हैं वो रही वो जंगल, और ये रहा वो जंगली। आओ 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 आओ। तो अभी आप देख सकते हैं, ये देखो कहाँ घुस रहा है। और दाने गिरता हूँ मैं, दे मेरी बिल्ली मुझे सुनो। बाहर का कबूतर आके दाना खा रहा है, पर से देखे इस अपनी कबूतरी पे याली चांदनी, इस पे चोंच भी मार रहा है, मार रहा है इसे। रुक जा, अब तो मैं से पकड़ूंगा ही पकड़ूंगा, अब ना छोड़ो वहां से, अब मैं से पकड़ूंगा। आओ आओ। वो चुगरा शिकार अपना। आओ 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 आओ। अब देखे इधर से पकड़ूंगा तो कैच का कबूतर है जिनके पर कटे हुए वो साइड को गिर जाएंगे। अब मैं इन्हें बुलाऊंगा तो इधर भी वो आ जाएगा, इधर से पकड़ लूंगा मैं। आओ, तभी भर भर के दाना नहीं, थोड़ा थोड़ा सा फेंकते हैं। आओ आओ आओ। जब खाते खाते ये खाते खाते इधर पहुंच जाएगा। आओ आओ। वैसे जा तो नहीं रहा, चतुर है। आओ, डर रहा है वैसे भी। आओ आओ आओ। ये देखो कैसे गुटक रहा है, और ये नर पे ही गुटक रहा है। जो गुटक रहा है नर पर गुटक रहा है। ये सफेद वाला नर है, हम पे मादी ना कम है, नर ज्यादा है। टुकड़ी में भी नर ज्यादा है। देखें वो आ गया, वो आ गया शिकार। आओ, थोड़ा डर रहा है वो। आओ, देख रहा है, शिट मिस हो रहा। चलो चलो चलो, हो रहा हो। देखो
तभी मैं वीडियो रोक के पकड़ने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि वीडियो में कैमरा छूट के गिर ना जाए, तो उससे वीडियो रोक लेता हूँ थोड़ी देर के लिए। अभी देखे तो क्या हुआ, ये यहाँ तक आ गया था। यहाँ पर कुछ कबूतर फड़के थे एकदम, तो डर के मारे यहाँ से उठ के यहाँ पर बैठा, यहाँ से उड़ के देखे वो बैठा हुआ है, वो बादल गिरता तो बेचारे खा लेंगे। आओ आओ आओ, अभी बहुत दाना गिर चुका है, देखो कैसे मार रही है उसे। कुछ अंदर है, कुछ आ ही नहीं रहे बाहर, तो जैसी अब जिसकी मर्जी। और नहीं आना चाह रहे तो नहीं आए, कुछ दाना अंदर पड़ा हुआ तो अंदर खा रही है, तो देख सकते हो कैसे चढ़ रही है। आओ थोड़ा दाना और दे दो उनके लिए। हाँ, अभी तक वहीं पे बैठा हुआ है वो, देखें अभी तक वहीं पे बैठा हुआ है वो। अब देखो जैसे जैसे शाम होती जा रही है, पतंगे उड़ती जा रही है, पता नहीं दिख भी रही होगी कैमरे नहीं। तो इधर भी बच्चे आके इधर भी उड़ाते हैं, वाली छत पे, ये वाली छत पे भी उड़ाते हैं बच्चे, देख सकते हैं आप। और वाली छत पे भी पतंगे उड़ती है वाली। तो आज पता नहीं क्या हो गया, क्या आज कोई भी नहीं उड़ाया, बस उड़ाते हैं। तो अभी टाइम कितना हुआ है, टाइम 4:30 हो रहे हैं, तो अभी आएंगे नहीं, 5 बजे करीब आएंगे। तो अभी देखे बाहर का कबूतर गया है, ये जा रहा। आओ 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 आओ, देखो बाहर का कबूतर है। आओ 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 आओ, देखो वो जा रहा सीधा, बाहर का कबूतर था वो। तो अभी तक वहीं पे बैठा हुआ है वो।